नमस्कार दोस्तों, टेक्नोलॉजी अपडेट में आपका स्वागत है। अभी तक आपने सिर्फ सुना होगा कि ब्रह्मांड में ओम का नाद गूंजता है, लेकिन हम यहाँ आपको सुनाएंगे अंतरिक्ष में गूंजता ओमकार का वो नाद। आज आप खुद अपनी कानों से सुन लेंगे। ओमकार की ये अंतरिक्ष ध्वनि बिना एडिट की है। असल में अमेरिकी अंतरिक्ष एजेंसी नासा ने अब हाल ही में हमसे 250 मिलियन प्रकाश वर्ष दूर परसियस आकाशगंगा समूह के केंद्र में एक विशाल ब्लैक होल की ध्वनि को खोज निकाला है। और नासा ने अब इस ब्लैक होल का साउंड भी जारी किया है। नासा के अनुसार 250 मिलियन प्रकाश वर्ष दूर इस क्लस्टर में गैस और प्लाज्मा के जरिए बढ़ने वाली ये वास्तविक ध्वनि तरंग है जो पकड़ में आई है। इसके साथ ही पुरानी ये धारणा भी ध्वस्त हो गई कि अंतरिक्ष में ध्वनि ट्रैवल नहीं कर सकती। आश्चर्य की बात यह है कि जो बात नासा हजारों लाखों करोड़ रुपए लगाकर अनुसंधान में खर्च करके आज कह रहा है, ये बात तो आज से हजारों लाखों साल पहले ऋषि मुनियों ने मुफ्त में बता दिया था कि अंतरिक्ष वैक्यूम नहीं और ब्रह्मांड में हमेशा ओमकार का नाद गूंजता है, जो कि आप खुद सुनेंगे। तो चलिए हम सुनाते हैं आपको ये ओमकार का नाद, जो कि रियल और वास्तविक है। तो चलिए सुनाने से पहले दोस्तों हम आपसे निवेदन करना चाहते हैं कि आप हमारे टेक्नोलॉजी अपडेट चैनल को सब्सक्राइब कर लें, प्यारा सा बेल बटन दबा दें ताकि हमारा अपडेट आप तक मिलता रहे। चलिए सुनाते हैं ये आकाश गंगा का ओमकार का नाद गूंजते हुए साउंड।